ये आपके पापा हैं? कहाँ से? जयपुर से। तो ये घुटनों में दर्द कब से है आपके? 3 साल हो गए सर। 3 साल 4 साल हो गए सर। 4 साल हो गए। कमर में भी हल्का हल्का दर्द आता है? कभी कभी होता है, कभी कभी। गर्दन के पीछे तो नहीं आया अभी? अच्छा। तो ये जैसे डॉक्टर को आपने दिखाया हुआ, क्या बोला? ऑपरेशन बोला था। सीधा ऑपरेशन? जी ठीक है। और हम बगैर ऑपरेशन तो फर्स्ट क्लास करते हैं फिर? जी सही कर दो। बिल्कुल टनाटन। ये आपके पापा बिल्कुल ठीक हो जाएंगे फर्स्ट क्लास। ठीक है। इनके जो घुटने देखो, ये इतने दर्द है घुटनों में, दिखाता हूँ इनके। ये अगर हम इन्हें मोड़ते हैं तो देखो ये मुड़ता है सही, अगर सीधे करते हैं तो इनके सीधे नहीं होते। ये मैं बता रहा हूँ, दिखा रहा हूँ, तुम्हारे लड़के भी है ये जो जितना दर्द है ये तुम्हारा ये। ठीक है। और इसमें हल्का है भी जी ये 2 महीने से। इसमें 2 महीने से है। अब पता है इसमें दूसरा क्यों खराब हो जाता है? ये घुटना दूसरा क्यों खराब हो जाता है? क्योंकि सीढ़ी पहले इस पे चढ़ोगे ऊपर, उतरोगे भी इसी पे से पीछे रखोगे। जब कहीं चढ़ना होगा तो अभी से पीछे रखोगे, उतरोगे तो ये अपना खराब हो जाएगा। ये बात दोनों घुटने तुम्हारे ठीक करने हैं तो फर्स्ट क्लास। ठीक है। बैठो जी। साहब भी है, इसाक भी है। खाता हूँ ना जब वो तो हो जाएगा। अब ये बता, तुम पहले लगो माइंड हल्का हुआ? पक्का? बिल्कुल बॉडी हल्की हुई है? बिल्कुल। दोबारा फिर चल। लड़के को बताओ। अब देख इधर पहले ये कौन जाओ? तुम्हारे घुटना खराब है, गोद में उठाओ। गोद में उठाओ। जितना वेट उठाओ। पहले 5 किलो कौन उठा था? माशाल्लाह। इस लड़के से क्या घुटना खाना बंद कर रही है? चल बंद कर देना। ये बेटा अगर घुटना परमानेंट खाओगे तो बुढ़ापा नहीं आएगा तुम्हारा, ये फायदा मिलेगा तो। ये बता रहा हूँ। परमानेंट गुटखा खाओगे, अच्छा लगा? बहुत अच्छा, बढ़िया ट्रीटमेंट है, बहुत बढ़िया। ये इलाज है। आप क्या कहेंगे उन लोगों से? मैं यही कहूँगा बस जो भी परेशानी जो यहाँ आए तुरंत आराम करवाए आके, ये कहूँगा। ठीक हो जाएगा। ठीक है। वो वजन उठाना, दौड़ना, भागना, हमारा क्या गलत तो नहीं गया? नहीं जैसे हम कह रहे थे बिल्कुल सही है।